उठाएंगे तो फिर उठेंगे, ये देखिए ये ऊपर आएंगे। तो ये इसके शाख के स्प्रिंग चेक करेंगे और इसका ऑयल चेक करेंगे, इंशाल्लाह A1 हो जाएंगे। भाई ਉਹੀ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਮੁਰੰਮਤ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਵੱਡੇ ਸਪਰਿੰਗ ਨਹੀਂ ਚੇਂਜ ਕੀਤੇ, ਵੱਡੇ ਸਪਰਿੰਗ ਉਹੀ ਨੇ। वर्किंग चेक करो, बिल्कुल नरम वर्किंग है, ब्रेक ना बिल्कुल नरम है, कोई जोर दमाई नहीं है। असं कस्टमर को यह नहीं कहते ਵੱਡੇ स्प्रिंग भी चेंज करो, छोटे स्प्रिंग सील चेंज की, शायद नरम हो गए। और किसी मेरे भाई ने अच्छा काम करवाना है, बायो सा नंबर है, बायो सा एड्रैस है।